हाय गाइस, टुडेज़ व्लॉग इज़ गोइंग टू बी ट्रैवल विथ मी। सो आज हम जा रहे थे अल्मोड़ा एंड बीच में हमने रुक के यहाँ पे खाई थी मैगी। एंड आज का हमारा प्लान था कि हम दो टेंपल जाने वाले हैं, चितई मंदिर एंड जागेश्वर। सो एट फर्स्ट वी गो टू द चितई मंदिर एंड यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स थी। एंड उसके बाद हम गए जागेश्वर एंड दोनों ही मंदिर में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स वगैरह थी एंड मैंने कुछ क्लिप्स रिकॉर्ड किए हैं। सो इन्जॉय इट। सो आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।